सड़क पे बुलेट ट्रेन भगाऊंगा भाई साहब। यार तुझे पता है कल रात में देर से घर पहुंचा, दरवाजा खटखटाया लेकिन बीवी ने दरवाजा खोला ही नहीं, तो पूरी रात मुझे सड़क पर सोना पड़ा भाई साहब। फिर सुबह बीबी ने दरवाजा खोला कि नहीं? अरे यार सुबह मुझे शराब उतरती ही पता चला कि मेरी तो शादी नहीं हुई है, चाबी तो मेरे जेब में ही है। हाँ?